बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वियर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वियर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। वियर्स, आज मैं आपको बहुत ही ख़ास सिनको सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा, जो हर किस्म की खुशक खांसी, बलगमी खांसी, दमा और सांस की तकलीफ़ के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। सिनको सिरप किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं, इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या हैं, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। वियर्स, सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप की पैकेजिंग की, तो इसके एक पैक में 120 ml सिरप होता है और इसकी कीमत 230 रुपये है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी स्टोर से आसानी से मिल जाता है। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप की फार्मूलेशन की, तो इसकी फार्मूलेशन में क्लोरफिनामिन मेलिएट 2 mg हर 5 ml में और फोलोकोडीन 5 mg हर 5 ml में और सोडोफेड्रीन हाइड्रोक्लोराइड 20 mg हर 5 ml में होता है। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप का सही तरीका इस्तेमाल और ख़ुराक की, तो सिनको सिरप छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से 15 साल है, दिन में 1 चाय का चमचा 2 बार इस्तेमाल करना है, यानी कि 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करना है। और बड़ों के लिए 1 खाने का चमचा दिन में 3 बार इस्तेमाल करना है, यानी कि 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करना है, या आप अपनी कंडीशन या डॉक्टर की हदायत के मुताबिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप को किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे क्या हैं। सिनको सिरप का मेन इस्तेमाल बलगमी खांसी के लिए है। ऐसे लोग जिनको बलगमी खांसी है, सिनको सिरप के इस्तेमाल से आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़ों की एयरवेज खुल जाएंगी और आपकी बलगमी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी को खुशक खांसी है, तो खुशक खांसी में भी सिनको सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सिनको सिरप ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही मुफीद है। सांस की तकलीफ़ ब्रोंकाई में इन्फ्लेमेशन की वजह से या बलगम के जम जाने की वजह से होती है। सिनको सिरप ब्रोंकाई की इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करती है और बलगम को भी ख़त्म करती है, जिसकी वजह से सांस लेने में दुश्वारी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि फेफड़ों की नाली में कोई भी इन्फेक्शन हो जाए, तो इस कंडीशन में भी सांस लेने में तकलीफ़ होती है, तो सिनको सिरप इस कंडीशन में भी बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अगर गले में कोई इन्फेक्शन हो जाए, तो इस कंडीशन में भी सिनको सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा ऐसे मरीज़ जिनको दमे की कोई भी शिकायत है, तो दमे के लिए भी सिनको सिरप बहुत ही मुफीद है। इन शॉर्ट, सिनको सिरप हर किस्म की खांसी, खुशक खांसी, बलगमी खांसी, दमा और सांस की तकलीफ़ के लिए बहुत ही मुफीद है। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप के नुकसानात की, तो इसके कोई ख़ास नुकसानात नहीं हैं, मगर इसकी ओवरडोज लेने से आपको कुछ मामूली से नुकसानात हो सकते हैं, जैसा कि आपको बदहज़मी हो सकती है, आपको न्यूज़िया हो सकता है, आपको वॉमिटिंग हो सकती है। वियर्स, बात करते हैं सिनको सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, तो ऐसे मरीज जिनको सिनको सिरप के किसी भी अज्जा से कोई भी एलर्जी है, सिनको सिरप हरगज़ इस्तेमाल ना करें। और छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से कम है, इनको सिनको सिरप हरगज़ इस्तेमाल ना कराएँ। और प्रेग्नेंट ख़वातीन भी सिनको सिरप इस्तेमाल ना करें और ब्रेस्ट फीडिंग ख़वातीन भी सिनको सिरप हरगज़ इस्तेमाल ना करें। वियर्स, ये था सिनको सिरप का मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और मेडिसन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।